गाइस आज की वीडियो में बात करेंगे हार्मोनिक्स HX 208 ट्रॉली मॉडल की। इसमें ऊपर की ओर है एक ASU और यहाँ पे USB पोर्ट और ये लाइट ऑन ऑफ का बटन, ये मेन पावर ऑफ का बटन, ये मिक, ये ट्रबल, ये बेस और ये वॉल्यूम। यहाँ पे हमें एक LED मिलती है जिसमें यहाँ पे मोड चेंज और बाकी सारे वो ऑन ऑफ के बटन। तो चलिए अब इसकी साउंड क्वालिटी टेस्ट। Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. आज की मजदूरी यहीं खत्म करते हैं। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई तो लाइक मारो यार।